Yes, good evening. Good evening to everyone. So this is your educator, Dr. Shweta Pankaj Murudkar, and today we are going to talk about sea urchin fertilization. Okay, so in this particular class, we are going to talk about the various aspects related to sea urchin fertilization, and then we are also going to talk about two important terms, right? How does species specific attraction take place in sea urchin? And secondly, we are going to talk about how does blocking of polyspermy occurs in sea urchin. Okay, so these are the two important things we are going to study in this particular class, right? So after the theory, we are going to solve some previous year questions. So part C previous year questions we are going to solve once we finish with the concept. Okay, so let's begin. Yes, Krishnendu, hello. Mohammed Riaz, hello. Okay, so talking about the sea urchin. Sea urchin is an animal belonging to the phylum Echinodermata. Okay, the relatives of starfish, right? We call sea urchins as the relatives of starfish. These are basically plant eaters and they prefer very quiet waters. Generally, they use their spines for protection. As soon as they identify a predator is trying to come near them, right? They poke their spines in that direction, trying to frighten the predator and shoo him away, right? They use their spines not only for this, but also for transport of plant materials to its mouth, which is located on the underside of its body. Generally, the sea urchins have a spherical shape, typically small in size, ranging from about 3 cm to 10 cm in diameter. So you can imagine the small size of these sea urchins. Their bodies are generally covered with a spiny shell, right? So how do they work? They have certain adaptations which they make to survive in this environment. First and foremost, sabse pehli cheez kya hai? Protection from predators, correct? So if they identify that they are being attacked by a predator, koi predator unke paas aata hai, wo agar identify karte hain kisi potential threat ko, to wo kya karenge? Apne spines ko us direction mein, us area mein divert kar denge. They will start poking with their spines. So, आप देख सकते हैं in the picture, right? तो यहाँ पे इसने क्या किया है sea urchin ने? अपने सारे जो spines हैं, उनको बाहर निकाल दिया है. Sea urchin जो हैं, these are also light sensitive. ये हमेशा पसंद करते हैं ऐसी जगह पर जाना जहाँ पे छाँव हो, right? They prefer to live in dark, shady areas. So, these spines also help them with light sensitivity. Sea urchins are nocturnal. ये रात को active होते हैं, ठीक है? Usually they hide in holes or crevasses during the day and feed only at the night, ठीक है? So these are the important characteristics that they share with that they use for adapting to their environment. Correct? अब बात करेंगे reproductive characteristics की. तो reproductive characteristics जो हैं, these are very important. इसकी study हम करते हैं and ये study करना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है. क्यों? क्योंकि इसके study से related हमें बहुत सारी चीज़ें पता चलती हैं जो कि हमारे लिए भी उतनी ही important है. Correct? So let us understand why studying the reproductive characteristics of sea urchin is of importance to us. ठीक है? अब sea urchin जो है, these are sexually reproducing organisms. Correct? They start reproducing at the age of 2 to 5 years. अब इनका जो fertilization है, ये होता है external. इसका मतलब क्या है? जो females हैं, वो millions of eggs release karti hai in the ocean and at the same time males release their sperms. So
जो फ्यूजन है, जो फर्टिलाइजेशन है बिटवीन मेल एंड द फीमेल गैमेट, दिस हैपेंस एक्सटर्नली इन द ओशन, करेक्ट? सो यूनिफिकेशन ऑफ द जेली कोटेड एग एंड द चाइनीज स्पर्म यूजुअली अकर्स आउटसाइड द फीमेल बॉडी. कुछ रेयर केसेस में फर्टिलाइजेशन विद इन द फीमेल बॉडी भी होता है, पर ये केसेस बहुत रेयर हैं. ओके, वंस द फर्टिलाइजेशन इज डन, राइट, वंस द फर्टिलाइजेशन इज डन, द लार्वा इज फॉर्म. अब हम इसको इतना इम्पोर्टेंस क्यों दे रहे हैं? वाई आर वी स्टडिंग सी अर्चिन फर्टिलाइजेशन? ओके, तो इसमें एक स्पेसिफिक कैरेक्टरिस्टिक होता है जिसे कहते हैं स्पीशीज स्पेसिफिक स्पर्म एंड एग बाइंडिंग. क्या कहते हैं? स्पीशीज स्पेसिफिक, मतलब उस स्पीशीज का एग एंड उसी स्पीशीज का स्पर्म कैसे एक दूसरे के पास आते हैं इन दिस एक्सटर्नल एनवायरनमेंट. हाउ डू दे आइडेंटिफाई, है ना, स्पर्म को कैसे पता चलता है कि ये मेरे ही स्पीशीज का गैमीट है, राइट? हाउ इज दिस रिकग्निशन प्रोसेस हैपनिंग, ये बाइंडिंग कैसे होता है, ये हम स्टडी करते हैं फ्रॉम सी अर्चिन. दूसरी चीज, मैकेनिज्म टू ब्लॉक पॉलीस्पर्मी. एक स्पर्म ने जब एंटर किया, वंस द फर्टिलाइजेशन इज डन विद द हेल्प ऑफ वन स्पर्म, वी डू नॉट वॉन्ट दी अदर स्पर्म्स टू एंटर. तो पॉलीस्पर्मी को कैसे ब्लॉक किया जाता है, एग को ऐसे एक्टिवेट किया जाता है, ये सारी चीज़ें हमें पता चलती हैं व्हेन वी स्टडी द रिप्रोडक्टिव कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ योर सी अर्चिन, राइट? यस असीम, गुड आफ्टरनून. ओके, सो ये सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो हम सी अर्चिन से सीखते हैं. ओके, सो नाउ सी अर्चिन ही क्यों, और एक चीज़, सी अर्चिन्स जो हैं, फीमेल्स जो हैं, दे प्रोड्यूस लार्ज नंबर ऑफ गैमीट्स, करेक्ट? तो इतने सारे गैमीट्स हैं जो रैपिडली हम डेवलप कर सकते हैं और उन पे स्टडी कर सकते हैं. अगर हम आर्टिफिशियली इनको ग्रो करते हैं तो हम यहाँ इन पे इन विट्रो भी स्टडी कर सकते हैं. इनके जो एम्ब्रियोज बनते हैं, है ना, फर्टिलाइजेशन के बाद जो एम्ब्रियोज बनते हैं, दीज आर ट्रांसपेरेंट, करेक्ट? सो दे अलाउ डिरेक्ट ऑब्जर्वेशन ऑफ इंटरनल एंड एक्सटर्नल स्ट्रक्चर्स. तो जो कुछ वेरिएशंस हो रहे हैं सी अर्चिन में, ये हमको तुरंत दिखाई देते हैं और इनको स्टडी करना बहुत आसान हो जाता है. एंड दीज आर द रीजन्स वाई वी चूज सी अर्चिन एज वन ऑफ द मॉडल ऑर्गेनिजम्स, करेक्ट? इसको जो नाम दिया जाता है मॉडल ऑर्गेनिज्म, क्योंकि इसको स्टडी करना आसान है, इसमें जो वेरिएशंस होते हैं उनका नज़र आना आसान है, एंड वी गेट टू नो मैनी डिफरेंट थिंग्स विच आर रिलेटेड टू ब्लॉकिंग ऑफ पॉलीस्पर्मी एंड स्पीशीज स्पेसिफिक स्पर्म एग बाइंडिंग फ्रॉम देयर मैकेनिज्म्स, राइट? सो आई होप दीज थिंग्स आर वेरी रेलिवेंट टू वॉट वी आर गोइंग टू अंडरस्टैंड फ्रॉम हियर ऑन. ओके, चलो. यस सलमा, गुड इवनिंग डियर. ठीक है, तो सी अर्चिन के बारे में नाउ वी आर गोइंग टू एक्चुअली स्टार्ट विद द एक्चुअल प्रोसेस ऑफ एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन. ठीक है, जस्ट गिव मी अ मिनट. तो अब बात करेंगे सी अर्चिन के एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन की. ठीक है, तो अब ये कैसे होता है, हम इसे एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन क्यों होते हैं, ये तो मैंने आपको बता दिया, राइट? अब ये जो सी अर्चिन होते हैं, दीज लिव एंड स्पॉन. स्पॉन का मतलब क्या है? रिलीज ऑफ गैमीट्स, है ना? तो ये स्पॉनिंग जो होती है, रिलीज ऑफ गैमीट्स जो होते हैं, दिस हैपेंस इन पूल्स और इन बिग ओशंस, करेक्ट? सो स्पर्म्स आर रिलीज इन टू द एनवायरमेंट. अब एक टाइम पे, है ना, एक टाइम पे सिर्फ सी अर्चिन ही मौजूद होगा क्या? इज इट पॉसिबल दैट ओनली सी अर्चिन इज प्रेजेंट एट अ मोमेंट? नो, देर आर सो मेनी डिफरेंट मरीन ऑर्गेनिजम्स हु आर प्रेजेंट एट द सेम टाइम. वॉट इफ
there is some other species other than sea urchin who releases sperms or gametes at the same time. There can be several other marine organisms who are, you know, trying to have fertilization during that critical period. So how to ensure and overcome the challenges? What are the challenges? First, meeting of sperm and egg in such a dilute environment, right? You imagine the amount of sperms or the amount of gametes or eggs which are released and the extent of the ocean. So, itne dilute environment mein, how is it ensured ki sperm aur egg ek saath aate hain, right? Agar water current bahut high hai, it should also avoid washing away of the sperm, correct? And secondly, how do we prevent the sperm from fertilizing eggs of another species, isn't it? Sperm ne kya karna chahiye? Apne hi species ke egg ko fertilize karna chahiye. Nahi to kya hoga? There is going to be a non-viable fertilization, hai na? To isi liye, kya tarika apnate hai sea urchins? They generally perform synchronized spawning. Synchronized spawning ka kya matlab hai? Ye sare jo sea urchin hai, they decide on a time, right? Based on certain chemical coordinations. Chemicals ke through ye baat karte hain, chemical messengers release karte hain, and spawning ka jo time hai, matlab jab egg release karna hai ya sperms release karna hai, to synchronously ye ek saath aakar ye kaam karte hain, taki chances of any other species releasing their eggs or gametes at the same time is far far less. Theek hai, to ise kehte hain synchronized spawning. और दूसरी चीज है chemotaxis. Chemotaxis मतलब क्या? There is going to be movement in the movement with respect to the egg based on the chemicals which are released. Chemical concentration को identify करते करते ये sperm move करता है towards the egg. Correct? So this is known as chemotaxis. तो इससे हम दो चीजें क्या अचीव करते हैं? स्पीशीज स्पेसिफिक स्पर्म अट्रैक्शन, उसी स्पीशीज के एग की तरफ स्पर्म मूव करता है, और स्पीशीज स्पेसिफिक स्पर्म एक्टिवेशन. इसका मतलब है कि उसी स्पीशीज के एग को ये स्पर्म एक्टिवेट करता है. ठीक है, तो ये दोनों चैलेंजेस है ना, ये दोनों चैलेंजेस सही करने के लिए, right, to take these head on, what is used? So four basic mechanisms: species specific contact, apne hi species se contact karna, recognition between sperm and eggs, correct? Second thing, regulation of only one sperm entering into the egg ek time pe, okay, only one sperm should be able to enter. So in other words, you need to block polyspermy. Third, successful fusion of genetic material of sperm and egg. Hai na? There should be a successful fusion of genetic material. And fourth is activation of egg metabolism to start development. Hamari jo aaj ki class hai, isme hum importance de rahe hain first two points ko. Species specific contact and regulation of only one single sperm entry into the egg. Theek hai? देखिए ये कैसे होता है. चलो, सो सी अर्चिन का जो एग होता है, राइट, द एग ऑफ द सी अर्चिन इज 10,000 टाइम्स बिगर देन द स्पर्म. ओके, इट इज कवर्ड विद अ जेली कोट एंड अ विटिलाइन मेम्ब्रेन. विटिलाइन मेम्ब्रेन क्या होता है? इट्स अ प्रोटीन शेल विच इज प्रेजेंट अराउंड द प्लाज्मा मेम्ब्रेन. ठीक है, विटिलाइन मेम्ब्रेन में कुछ स्पेसिफिक प्रोटीन्स होते हैं जो स्पर्म को बाइंड करने के लिए मदद करते हैं. ठीक है, तो ये हो गया एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग सी अर्चिन के एग का. अब सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या होती है? कीमोटैक्सिस. तो जो एग्स हैं, है ना, सी अर्चिन का जो एग है,
ये क्या करता है, ये एक केमिकल प्रोड्यूस करता है, राइट, इट इज़ नोन एज अ केमिकल अट्रैक्टेंट जिसका नाम है रिसैट, आर ई एस ए सी टी, रिसैट नाम का एक 14 अमाइनो एसिड का छोटा सा पेप्टाइड है, ठीक है। दिस एक्ट्स एज अ कीमोटैक्टिक एजेंट, भले ही ये छोटे से कॉन्सेंट्रेशन में, बहुत कम कॉन्सेंट्रेशन में प्रेजेंट है, बट द एबिलिटी टू अट्रैक्ट द स्पर्म इज वेरी हाई, करेक्ट। इसलिए हमने क्या लिखा है, इट रेडिली डिफ्यूजेस इन सी वाटर, ठीक है, और इसकी जो अट्रैक्शन की पावर है वो बहुत ज़्यादा है इवन एट लो कॉन्सेंट्रेशन, सो इट विल कीप ऑन अट्रैक्टिंग द स्पर्म टूवर्ड्स इटसेल्फ। तो स्पर्म को एक डायरेक्शन मिलती है कि मुझे इस डायरेक्शन में जाना है, यहाँ से मुझे इस केमिकल का ग्रेडियंट सबसे ज़्यादा लग रहा है, राइट। सो स्पर्म एक्टिवेटिंग पेप्टाइड, राइट, स्पर्म में एक पेप्टाइड होता है जो कि इस रिसेप्ट को आइडेंटिफाई करता है, कैप्चर करता है, एंड बिकॉज ऑफ दिस देयर इज अ ड्रामेटिक इंक्रीज इन द माइटोकॉन्ड्रियल रेस्पिरेशन एंड स्पर्म मोटिलिटी, है ना। तो स्पर्म की जो एक्टिविटी है वो इतनी बढ़ जाती है, माइटोकॉन्ड्रिया है उसकी एक्टिविटी बढ़ जाती है, स्पर्म की मूवमेंट बढ़ जाती है, एंड स्पर्म स्टार्ट्स मूविंग टुवर्ड्स द एग, राइट। बाइंडिंग ऑफ CGMP, अंदर स्पर्म में क्या चीज़ें चल रही हैं, बाइंडिंग ऑफ साइक्लिक GMP एक्टिवेट सर्टन कैल्शियम चैनल्स, कैल्शियम चैनल्स उसको बताते हैं कि अच्छा मूव इन दिस डायरेक्शन, थोड़ा सा लेफ्ट हो जाओ और थोड़ा राइट हो जाओ, चलो आगे बढ़ो। तो ये सारी जो डायरेक्शनल क्यूज हैं ये कौन देता है, इट इज वाया द इंटरैक्शन विद द प्रोटीन रिसेप्ट, ठीक है। तो इससे ये तो इंश्योर हो गया कि अब स्पर्म सही तरीके से एग के पास पहुंच गया, ठीक है। अब दूसरी स्टेप होगी कन्फर्मेशन, है ना, कन्फर्मेशन दैट आई हैव रीच द करेक्ट गैमेट, है ना। तो जो सेकेंड इंटरैक्शन होता है उसे हम कहते हैं एक्रोसोमल रिएक्शन। एक्रोसोमल रिएक्शन में क्या होता है, देर इज अ फ्यूजन ऑफ द एक्रोसोमल वेसिकल विद द स्पर्म प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ओके, एंड देन देर इज एक्सटेंशन ऑफ एक्रोसोमल प्रोसेस, ठीक है। तो अब क्या होगा, जैसे आप देख सकते हो इस पिक्चर में, राइट, ओवर हियर यू हैव द एक्रोसोम ग्रैन्यूल, स्पर्म के सबसे जो पॉइंटेड आगे वाला, यू नो, द मोस्ट पॉइंटेड रीजन, राइट, इट हैज दिस एक्रोसोम ग्रैन्यूल्स, करेक्ट। सो इट अलाउज बाइंडिंग इन टू द जेली कोट, एग जेली में, एग की जो जेली कोट होती है, राइट, इन दिस देर इज फ्यूकोस कंटेनिंग पॉलीसैकेराइड, राइट, दिस व्हेन इट बाइंड्स टू द स्पर्म, राइट, इट एक्टिवेट्स द मेम्ब्रेन, ओके। एक्टिवेशन ऑफ द स्पर्म मेम्ब्रेन कॉजेस रिलीज ऑफ अ प्रोटीन नोन एज बाइंडिन, समझ में आ रहा है। जेली कोट के पास पहुंचा स्पर्म, जेली कोट में क्या है, फ्यूकोज नाम का एक पॉलीसैकेराइड, जैसे ही स्पर्म ने ये देखा, ये आइडेंटिफाई किया, हाँ जेली कोट तक पहुंच गया हूँ, जेली कोट में देर इज दिस प्रोटीन नोन एज फ्यूकोज, फ्यूकोज क्या करेगा, कैल्शियम चैनल्स को ओपन करेगा स्पर्म के अंदर, जैसे ही कैल्शियम चैनल्स ओपन होते हैं तो स्पर्म क्या करेगा, स्पर्म इज गोइंग टू रिलीज द प्रोटीन नोन एज बाइंडिन, ठीक है। अब आगे क्या होगा, द एक्रोसोमल प्रोसेस जिसमें ये बाइंडिन नाम का प्रोटीन है, इट एडियर्स टू द विटिलाइन एनवेलप, है ना। तो एग मेम्ब्रेन में प्रेजेंट है विटिलाइन, एग मेम्ब्रेन के विटिलाइन एनवेलप में प्रेजेंट है EBR1, इसको कहते हैं रिसेप्टर, जो बाइंड करता है बाइंडिंग को, करेक्ट। सो द एग जेली कॉजेस द एक्रोसोमल प्रोसेस टू फॉर्म एंड रिलीज द प्रोटियोलिटिक एंजाइम्स, दस लाइसिंग अ होल इन द एनवेलप,
ठीक है, तो एनवेलप में अब होल हो गया. अब देर इज अ प्लेस राइट फ्रॉम वेयर द प्रो न्यूक्लियस कैन एंटर द साइटोप्लाज्म. सो द एक्टिन मॉलिक्यूल्स दे असेंबल टू फॉर्म माइक्रोफिलामेंट्स, दे एक्सटेंड द एक्रोसोमल प्रोसेस आउटवर्ड्स. स्पर्म जो है बाइंड कर लेगा प्लाज्मा मेम्ब्रेन को एंड इट विल फ्यूज विथ इट एंड नाउ द स्पर्म प्रो न्यूक्लियस कैन एंटर द एग साइटोप्लाज्म. ठीक है, सो दिस इज द मैकेनिज्म विथ विच दीज ऑर्गेनिजम्स दे अलाउ, ओके, दे अलाउ प्रॉपर एंड एफिशिएंट बाइंडिंग, स्पीशीज स्पेसिफिक बाइंडिंग इस तरीके से होती है. लेट्स डू अ क्विक रिविजन. ठीक है, बहुत आसानी से बहुत अच्छे से समझेंगे. ठीक है, क्या होता है सबसे पहले कीमो अट्रैक्शन, है ना. कीमो अट्रैक्शन कैसे होगा, जो हमारा एग है ना, एग रिलीज करेगा रिसैक्ट प्रोटीन. ठीक है, तो रिसैक्ट प्रोटीन जो है जैसे ही स्पर्म के पास पहुंचता है ना, स्पर्म आइडेंटिफाई करता है कि रिसैक्ट प्रोटीन एनवायरनमेंट में है. ये क्या होता है, इससे इट कॉजेस एन एक्टिवेशन मेम्ब्रेन, है ना, एक्टिवेट हो जाता है स्पर्म. देयर इज इंक्रीज इन द माइटोकॉन्ड्रियल एक्टिविटी एंड स्पर्म स्टार्ट्स मूविंग टुवर्ड्स द एग. करेक्ट, व्हेन इट रीचेस द एग, अब कंफर्म करना है कि भाई मैं पहुंच तो गया, अब कंफर्म करना है कि इज दिस द सेम एग राइट विच आई एम ट्राइंग टू यू नो फर्टिलाइज, इज दिस द सेम, इज दिस गैमीट, इज दिस एग फ्रॉम द सेम स्पीशीज वेयर आई बिलोंग. करेक्ट, तो ये जो कन्फर्मेशन है ये कैसे होगा, कन्फर्मेशन इज वाया द रिलीज ऑफ एक्रोसोमल प्रोसेस. ठीक है, तो सबसे पहले जब स्पर्म पहुंचेगा है ना, वो जाकर बैठता है जेली कोट पे, है ना, एग की जेली कोट में. एग की जेली कोट में होता है अ पर्टिकुलर फ्यूकोस कंटेनिंग पॉलीसैकेराइड. जैसे ही स्पर्म इस पॉलीसैकेराइड के साथ इंटरैक्ट करता है तो स्पर्म में चेंजेस आते हैं. क्या चेंजेस आते हैं, द कैल्शियम चैनल्स दे ओपन. जैसे ही कैल्शियम चैनल ओपन होते हैं स्पर्म विल स्टार्ट द रिलीज और एक्सटेंशन ऑफ एक्रोसोमल प्रोसेस. ठीक है, जैसे ही ये एक्रोसोमल प्रोसेस को एक्सटेंड करता है उसके साथ साथ एक मॉलिक्यूल है जिसे हम कहते हैं बाइंडिन, बाइंडिन भी उसके साथ बाहर आने लगता है. जब बाइंडिन आता है तो बाइंडिन के लिए रिसेप्टर होता है EBR1 जो कि प्रेजेंट होता है विटिलाइन मेम्ब्रेन में, है ना. तो एग के विटिलाइन मेम्ब्रेन में होता है रिसेप्टर EBR1 और इसका लाइगेंड क्या है, बाइंडिन, जो कि है स्पर्म के पास. तो जैसे ही इनका इंटरैक्शन होता है इट इज़ अ कन्फर्मेशन, है ना, इट्स अ कन्फर्मेशन कि हाँ हम बिल्कुल सही जगह पे हैं. ये स्पर्म जो है ये भी सी अर्चिन का है क्योंकि इसने बाइंडिन प्रोटीन दिया है और एग बोलता है हाँ करेक्ट, दिस इज द करेक्ट लाइगेंड फॉर विच आई हैव द रिसेप्टर. विटिलाइन मेम्ब्रेन के पास या एग के पास कौन सा रिसेप्टर है, EBR1. तो जैसे ही लाइगेंड और रिसेप्टर बाइंड करते हैं इट इज कन्फर्म, राइट. सो दिस इज अ बेसिक प्रिमाइस विच अकर्स. ओके, यस रक्षा, गुड इवनिंग डियर. ओके, फ्यूकोस बेसिकली इज अ पॉलीसैकेराइड. तो जैसे हम यू नो लाइगेंड एक्टिवेशन की बात है करते हैं, लाइगेंड एक्टिवेटेड आयन चैनल्स, है ना, कई बार जैसे एसिटाइल कोलीन में होता है. एसिटाइल कोलीन में क्या है, जैसे ही एसिटाइल कोलीन रिसेप्टर्स पे बाइंड करता है तो इट हेल्प्स इन ओपनिंग ऑफ लाइगेंड गेटेड चैनल्स. करेक्ट, तो फ्यूकोस जो है वो भी कैल्शियम गेटेड चैनल्स को ओपन करता है. इट्स अ लाइगेंड विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर ओपनिंग ऑफ कैल्शियम गेटेड आयंस, राइट. तो कैल्शियम जैसे ही फ्यूकोस बाइंड होता है ये आयन चैनल्स ओपन होते हैं एंड कैल्शियम स्टार्ट्स टू एंटर इनटू द स्पर्म हेड.
Is this clear, Akash? Okay, that's great. Thank you for the question. ठीक है, so this is how the process occurs. तो अब ये understanding अगर हमें clear है, ठीक है, तो let's try and solve one question. Okay, this is a part C question based on sea urchin. Correct? तो question क्या बोलता है? Successful fertilization in sea urchin demands a specific interaction between proteins and receptors of sperm and eggs. In view of the above, which one of the following combinations is correct? ठीक है, तो हमारे पास क्या क्या options है? Bindin in acrosomes and bindin receptors on egg vitelline membrane. Bindin in egg membrane and bindin receptors in acrosomes. Resact on egg jelly and bindin on sperm membrane. Proteasomes on egg membrane and complex sugars on sperm membrane. तो क्या लगता है आपको? What should be the correct choice? Yes, बताइए क्या लगता है? क्या होना चाहिए सही जवाब यहाँ पर? Bindin कौन प्रोड्यूस करता है? रिसेप्टर कहाँ होते हैं? Yes, the correct choice is option A. Okay, option A में क्या है? Bindin. हमें क्वेश्चन में क्या पूछा है? It demands species-specific interaction between proteins and receptors of sperms and eggs. है ना? सही बात, बिल्कुल सही. Everyone, well done. ठीक है? तो इसमें क्या दिया है? Bindin is a protein of sea urchin sperm. Correct? जो acrosomal process जैसे ही extend होता है, तो bindin आता है. और bindin receptors, EBR1. ये प्रेजेंट होता है एग विटिलाइन मेम्ब्रेन में. सो ऑप्शन ए इज एब्सोल्युटली करेक्ट. बी इज नॉट ट्रू. ये बिल्कुल ऑपोजिट है ऑप्शन ए के. सी में क्या दिया है? रिसैक्ट ऑन एग जेली. याद है हमने रिसैक्ट के बारे में क्या पढ़ा? रिसैक्ट इज अ कीमो अट्रैक्टेंट. रिसैक्ट इज रिलीज्ड बाय द एग फॉर अट्रैक्टिंग द स्पर्म टुवर्ड्स इटसेल्फ. है ना? तो जो स्पीशीज स्पेसिफिक इंटरैक्शन है उसमें रिसैक्ट का कोई काम नहीं होता. रिसैक्ट सिर्फ और सिर्फ कीमोटैक्सिस के काम आता है. राइट? एंड ऑप्शन डी सेज प्रोटियाजोम्स ऑन एग मेम्ब्रेन एंड कॉम्प्लेक्स शुगर्स ऑन स्पर्म मेम्ब्रेन. सो देयर इज नो सच इंटरैक्शन. राइट? व्हेन वी टॉक अबाउट द सी अर्चिन. राइट? सो दिस इज अ पार्ट सी क्वेश्चन. ईजी था, इजंट इट? है ना? अगर आपको सिर्फ बेसिक्स पता है तो आप इसको बहुत आसानी से सॉल्व कर सकते हैं. करेक्ट? ओके, वेल डन एवरीवन. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं. इन केस ऑफ सी अर्चिन, विच ऑफ द फॉलोइंग इज द करेक्ट सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स टेकिंग प्लेस ड्यूरिंग द इंटरैक्शन ऑफ स्पर्म एंड एग. ठीक है, अब हमें क्या बताना है? हमें बताना है करेक्ट सीक्वेंस. किसके बाद क्या होता है? ठीक है, चलो देखते हैं अगर आप इसको सही ढंग से बता सकते हो. तो पहली स्टेप क्या होती है? यूजुअली कीमो अट्रैक्शन ऑफ स्पर्म टू द एग बाय सोल्यूबल मॉलिक्यूल्स सेक्रेटेड बाय द एग. है ना? सबसे पहले रिसैक्ट को रिलीज किया. है ना? तो ऑप्शन ए बी सी डी सब में ये अवेलेबल है. करेक्ट? टू स्मॉल लेटर्स. ओके, ऑलराइट, इसको डिस्कस करते हैं. ठीक है, इफ यू आर नॉट एबल टू रीड
right? I have tried to, you know, maximize it as much as possible, but still, okay, when you look it at a bigger screen, maybe when you look at the question on your laptop, maybe then it will be much more easier to watch, ठीक है? तो इसमें क्या हो रहा है? सबसे पहले होता है chemo-attraction, ठीक है? The answer to this question is option A, ठीक है? सबसे पहले होगा chemo-attraction and non-specific binding, क्योंकि रिसेप्ट प्रोटीन को रिलीज किया गया है. उसके बाद क्या होगा? There is going to be an acrosome reaction, है ना? बाइंड होने से पहले, बाइंड होने से पहले होता है एक्रोसोम रिएक्शन, करेक्ट? एक्रोसोम रिएक्शन में क्या होगा? There is release of the acrosome vesicle granules. Acrosome vesicle granules release होने के बाद क्या होगा? उसके बाद vitelline membrane के साथ binding होगी. Do you understand? When you look at it on your big screen, maybe it will be much more clearer because you cannot read it right now, right? So, acrosome reaction, that is induced by the jelly coat. Yaad hai, jelly coat mein humne kya padha hai? Jelly coat mein we have a fucose containing polysaccharide. Jaise hi ye interaction hota hai, right? As soon as this interaction occurs, the acrosome vesicle contents, they undergo exocytosis. और ये रिलीज करते हैं प्रोटीएजेस जो जेली कोट को डाइजेस्ट कर देता है. अब एक्रोसोमल प्रोसेस का एक्सटेंशन होता है और वो बाइंडिन को रिलीज करता है, करेक्ट? बाइंडिन विल नाउ इंटरैक्ट विथ विटिलाइन मेम्ब्रेन वाया द रिसेप्टर, वाया द रिसेप्टर EBR1. और जैसे ही ये इंटरैक्शन होता है, देयर इज फ्यूजन ऑफ एग एंड sperm cell membrane, correct? So this is how the interaction occurs. Okay, तो ऐसे questions आप expect कर सकते हो when we talk about the interaction between sea urchin, between the egg and sperm of the sea urchin, right? So this was the first part. ठीक है, अब species specific binding में हो गई, है ना? Egg और sperm ने एक दूसरे को पहचान लिया, correct? अब क्या कोशिश करनी है? We need to block polyspermy, isn't it? Polyspermy क्या है? Polyspermy is a condition where more than one sperm it enters into the egg, right? And we do not want this to happen, correct? So the blocking of polyspermy, this occurs via two mechanisms. सबसे पहला होता है fast block और दूसरा होता है स्लो ब्लॉक. फास्ट ब्लॉक इज अचीव्ड बाय चेंजिंग द इलेक्ट्रिक पोटेंशियल ऑफ द एग प्लाज्मा मेम्ब्रेन. हम एग के प्लाज्मा मेम्ब्रेन की पोटेंशियल को चेंज करते हैं, ठीक है? कैसे करते हैं? वी डेफिनेटली लुक एट इट. और दूसरा होता है स्लो मैकेनिज्म. स्लो मैकेनिज्म इज टू एंश्योर दैट मल्टीपल स्पर्म्स डू नॉट एंटर द एग साइटोप्लाज्म, ठीक है? इसका और एक नाम है जिसे कहते हैं कॉर्टिकल ग्रैन्यूल रिएक्शन. सो नाउ लेट अस अंडरस्टैंड कि ये फास्ट ब्लॉक कैसे होता है, स्लो ब्लॉक कैसे होता है, ठीक है? ओके, सो फास्ट ब्लॉक इट जनरली अकर्स थ्रू मेम्ब्रेन पोटेंशियल चेंजेस. जो एग सेल का मेम्ब्रेन होता है, ठीक है, इनिशियली उसमें नेगेटिव चार्ज होता है और स्पर्म जो होता है उसके हेड रीजन में देर आर पॉजिटिवली चार्ज्ड अमाइनो एसिड्स. तो एक तो कीमो अट्रैक्शन हो रहा है, उसके साथ साथ जो स्पर्म है उसके हेड में पॉजिटिवली चार्ज्ड अमाइनो एसिड्स हैं और जो हमारा एग मेम्ब्रेन है वो नेगेटिवली चार्ज्ड है. तो क्या होगा? देर इज गोइंग टू बी एन अट्रैक्शन बिटवीन द स्पर्म एंड द एग due to positive and negative charge, correct? When the sperm, the first sperm which enters into the egg membrane, which gains entry, right? जब ये entry कर रहा होता है, there is an influx of sodium ions in the egg.
Do you understand? जैसे ही स्पर्म एंट्री करेगा है ना, इट विल क्रिएट अ होल जहाँ से वो एंट्री करने की कोशिश कर रहा है इनटू द एग. अब इस होल में से राइट देयर विल ऑल्सो बी एन इनफ्लक्स ऑफ सोडियम आयंस. ठीक है, इसके साथ साथ जैसे ही पहला स्पर्म एंटर करता है तो एग क्या करेगा, इसके साथ वो अपने सोडियम आयन चैनल्स को ओपन कर देगा. ठीक है, व्हाट विल द एग मेम्ब्रेन डू, एज सून एज इट आइडेंटिफाइज दैट वन स्पर्म हैज एंटर्ड इट विल ओपन इट्स सोडियम आयन चैनल्स. बिकॉज ऑफ ओपनिंग ऑफ दिस सोडियम आयन चैनल्स सोडियम विल स्टार्ट रशिंग इनसाइड द सेल राइट. सो नाउ इनिशियली वेयर द मेम्ब्रेन पोटेंशियल वॉज नेगेटिव, now due to influx of the positively charged sodium ions it changes into a positive. So this results in depolarization. Hai na, negative se jab positive mein change hota hai membrane potential ka to hum ise kehte hain depolarization. So the resting potential which was initially minus 70 millivolt this now changes to प्लस 20 मिलीवोल्ट्स. और ये चीज होती है बस 3 सेकेंड में राइट, जस्ट 3 सेकेंड्स एंड देयर इज अ चेंज इन द पोटेंशियल. नाउ व्हाट विल हैपन, द पॉजिटिव चार्ज ऑफ द एग मेम्ब्रेन विल रिपेल एनी अदर स्पर्म्स विच आर ट्राइंग टू एंटर बिकॉज दोनों पॉजिटिव चार्ज है ना. तो जो स्पर्म अच्छे से एंट्री करने की कोशिश कर रहा है जैसे ही पॉजिटिव आता है तो देर इज फॉर अ शॉर्ट ड्यूरेशन देर इज अ रिपल्शन, पॉजिटिव पॉजिटिव चार्जेस विल रिपेल ईच अदर करेक्ट. सो नाउ स्पर्म कैन नॉट फ्यूज विद द मेम्ब्रेन्स हैविंग अ पॉजिटिव रेस्टिंग पोटेंशियल राइट. सो नो मोर स्पर्म्स कैन नाउ एंटर राइट. जैसे ही ये चीज होती है तो द यू नो द एग इज नाउ बाइंग टाइम, जब तक वो अंदर कॉर्टिकल ग्रैन्यूल रिएक्शन की तैयारी कर रही है तब तक एक टेम्पररी ब्लॉकिंग करते हैं वाया फास्ट ब्लॉक. ठीक है, जैसे ही ये 3-4 सेकेंड ख़त्म हो जाते हैं वैसे ही ये जो एग है इट विल अगेन स्टार्ट ओपनिंग द पोटेशियम आयन चैनल्स. ठीक है, तो ये पोटेशियम को बाहर भेजना शुरू करेगा और दोबारा एक नेगेटिव मेम्ब्रेन पोटेंशियल को अचीव करेगा. पर जब ये फास्ट ब्लॉक हो रहा है, जब ये 3-4 सेकेंड का टाइम इस एग ने चुरा लिया है तब साइमल्टेनियसली क्या होता है, तब हमारे जो एग है उसमें शुरू होता है स्लो ब्लॉकिंग मैकेनिज्म. ओके, तो स्लो ब्लॉकिंग मैकेनिज्म को और एक वर्ड में कहते हैं कॉर्टिकल ग्रैन्यूल रिएक्शन राइट. This reaction is basically calcium ion mediated. So as soon as the egg realizes that one sperm has entered, fertilization has occurred, it starts to increase the intracellular calcium ions. Okay? Every egg has small stores of calcium ions. ये calcium ions को sequester करके रखते हैं. ठीक है? जैसे ही एग को पता चलता है ओके स्पर्म हैज एंटर्ड फर्टिलाइजेशन हैज अकर्ड इट विल ओपन दीज स्मॉल पैकेट्स विच कंटेन द कैल्शियम आयंस एंड इट कॉजेज अ रैपिड इंक्रीज इन द कैल्शियम आयंस. ओके, व्हाट विल द कैल्शियम आयंस डू, कैल्शियम आयंस दे गो एंड एक्टिवेट द कॉर्टिकल ग्रैन्यूल्स. ओके, so within 1 minute of fertilization about 15,000 cortical granules, आप यहाँ देख सकते हो येलो कलर के छोटे छोटे ग्रैन्यूल्स हैं राइट. तो ये जो ग्रैन्यूल्स हैं है ना विच आर प्रेजेंट जस्ट बीनीथ प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बिल्कुल नीचे जो कॉर्टिकल ग्रैन्यूल्स हैं ये ओपन हो जाते हैं. ठीक है, और ये ओपन होके कुछ प्रोटीन्स रिलीज करना शुरू कर देते हैं. ठीक है, बिटवीन द प्लाज्मा मेम्ब्रेन एंड द विटेलाइन एनवेलप. ठीक है, तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन और विटेलाइन एनवेलप के बीच में आपको कॉर्टिकल ग्रैन्यूल्स दिखेंगे
right? So if you can see in this region, सबसे end वाला जो sperm है ना, यहाँ पे जो दिख रहा है उसके end में you can see cortical granules which are present between the plasma membrane and vitelline envelope, right? तो अब ये cortical granules क्या हैं, ये क्या काम करते हैं, ठीक है? Let's see. सबसे पहले, ठीक है, जो कॉर्टिकल ग्रैन्यूल काम करता है, इसमें होता है सीरीन प्रोटीएजेस, ठीक है? व्हाट विल द प्रोटीएजेस डू? दे विल डाइजेस्ट द बाइंडिन, ओके? स्पर्म्स ने जो बाइंडिन, दूसरे स्पर्म्स हैं वो भी कोशिश कर रहे हैं ना एंटर करने की, तो इन्होंने अपने अपने बाइंडिन मॉलिक्यूल्स को रिलीज किया होगा कि चलो एग में एंट्री लेते हैं. तो ये प्रोटीएजेस क्या करेंगे, ये सारे बाइंडिन को कैंसिल आउट कर देंगे, सारे बाइंडिंस को डाइजेस्ट कर देंगे. रिसेप्टर्स जो विटेलाइन मेम्ब्रेन में हैं, इन रिसेप्टर्स को भी डाइजेस्ट कर देंगे. दे विल क्लीव ऑफ, है ना, उनको वो काट देते हैं कि चलो कोई बाइंडिन नहीं चाहिए, कोई रिसेप्टर नहीं चाहिए. सो जो भी स्पर्म्स इस विटेलाइन मेम्ब्रेन को पकड़ के रखते हैं, राइट, हु आर ट्राइंग टू गेन एंट्री, All the connected sperms are moved away, है ना, क्योंकि ये interaction ही नहीं होने दे रहे, binding और receptor दोनों को काट दिया, right? Second, there is presence of mucopolysaccharides. Mucopolysaccharides they act as osmotic gradients, ठीक है? तो plasma membrane और vitelline membrane के बीच की जो जगह है, यहाँ पर ये म्यूकोपॉलीसैकेराइड्स की वजह से पानी आना शुरू हो जाता है, राइट? जैसे जेली बीड्स देखे हैं आपने, है ना, छोटे छोटे जेली बीड्स हैं, उनको अगर आप पानी में डाल दो तो ये स्वेल होना शुरू कर देते हैं, है ना, दे एब्जॉर्ब वाटर एंड दे स्टार्ट स्वेलिंग, करेक्ट? तो म्यूकोपॉलीसैकेराइड्स भी ऐसा ही कुछ काम करते हैं. ये क्या करेंगे, दे विल कॉज वाटर to rush inside the space which is present between plasma membrane and vitelline membrane. तो क्या हो गया, जो बेचारे sperms vitelline membrane तक पहुंच गए हैं और जो कोशिश कर रहे हैं plasma membrane से अंदर जाने की, उनके लिए distance बढ़ गया, है ना? तो अब क्या होगा, ये mucopolysaccharides की वजह से जो sperms अंदर जाने की कोशिश कर रहे हैं वो नहीं जा पाते. Third thing which is present in these membranes, इसे कहते हैं peroxidase enzyme, ठीक है? तो peroxidase enzyme क्या करेगा, this crosslinks the tyrosine which is present in proteins in the plasma membrane. Plasma membrane के बिल्कुल ऊपर एक fertilization envelope बनाते हैं, मतलब plasma membrane में जो proteins हैं उनको crosslink करना शुरू करते हैं, ठीक है? क्रॉस लिंकिंग की वजह से एक बहुत ही हार्ड आउटर सरफेस बन जाता है ताकि और कोई स्पर्म एंट्री ना कर पाए, है ना? तो सबसे पहले क्या किया, सारे कनेक्शंस तोड़ दिए, फिर क्या किया, डिस्टेंस बढ़ा दिया, है ना, विटेलाइन मेम्ब्रेन और प्लाज्मा मेम्ब्रेन में जो डिस्टेंस है उसे बढ़ा दिया. तीसरी चीज क्या कर दी, हमने प्लाज्मा मेम्ब्रेन के साइड में जो एनवेलप है जिसे हम कहते हैं फर्टिलाइजेशन एनवेलप, इसको हमने बिल्कुल मजबूत कर दिया, स्ट्रॉन्ग कर दिया, हार्डन कर दिया वाया क्रॉस लिंकिंग द प्रोटीन्स, करेक्ट? और उसके बाद फाइनली हमने क्या किया, देर इज एक्टिविटी ऑफ हाइलिन. हाइलिन इज अनदर प्रोटीन विच फॉर्म्स अ कोटिंग अराउंड द एग, करेक्ट? तो इन सारे कॉर्टिकल ग्रैन्यूल्स की वजह से अब कोई भी स्पर्म जो एंट्री करना चाहता है उसके लिए बहुत मुश्किल हो जाता है. इज दिस क्लियर? यस. तो ये सारे होते हैं इम्पॉर्टेंट मैकेनिज्म्स एसोसिएटेड विद ब्लॉकिंग ऑफ पॉलीस्पर्मी, राइट? समझ में आया? ओके, दैट्स ग्रेट. ठीक है, तो इसी बात पे, ठीक है, इसी बात पे चलो क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, ठीक है? दिट्स अ पार्ट सी क्वेश्चन अगेन. क्वेश्चन कहता है पॉलीस्पर्मी रिजल्ट्स व्हेन टू और मोर स्पर्म्स दे फर्टिलाइज एन एग, करेक्ट?
It is usually lethal since it results in blastomeres with different number and types of chromosomes. है ना, अगर पॉलीस्पर्मी होगा तो ये उस सेल के लिए हानिकारक है. है ना, इट कैन कॉज द डेथ ऑफ द एग, इजंट इट? सो दैट इज द रीजन मेनी स्पीशीज हैव टू ब्लॉक द पॉलीस्पर्मी. ठीक है, दो मैकेनिज्म्स होते हैं, दे हैव टू ब्लॉक्स टू पॉलीस्पर्मी. एक जिसे कहते हैं फास्ट ब्लॉक और दूसरा जिसे कहते हैं स्लो ब्लॉक. द क्वेश्चन सेज इन केस ऑफ सी अर्चिन्स, राइट, इन केस ऑफ सी अर्चिन्स दे हैव गिवन फोर स्टेटमेंट्स. स्टेटमेंट पी सेज द फास्ट ब्लॉक इज इमीडिएट एंड कॉजेज द एग मेम्ब्रेन रेस्टिंग पोटेंशियल टू राइज which does not allow the sperm to fuse with the egg and is mediated by influx of sodium ions. Correct? Option Q says fast block is immediate and causes the egg membrane resting potential to rise which does not allow the sperm to fuse with the egg and is mediated by an efflux of sodium ions. Influx matlab sodium ions membrane ke andar aate hain. एग मेम्ब्रेन के अंदर आते हैं एंड एफ्लक्स मतलब सोडियम आयंस एग मेम्ब्रेन से बाहर जाते हैं. ठीक है, देन यू हैव स्लो ब्लॉक और कॉर्टिकल ग्रैन्यूल रिएक्शन इज मीडिएटेड बाय कैल्शियम आयंस एंड एस इज स्लो ब्लॉक और कॉर्टिकल ग्रैन्यूल रिएक्शन इज मीडिएटेड बाय पोटेशियम आयंस. तो हमने अभी अभी पढ़ा है ना. सो एज बिफोर आई एम आस्किंग एज वेल वी हैव द आंसर्स रेडी. सो वेरी वेल डन. Yes, so it is option A. Correct? P and R. Easy hai question. This is a part C question. Can you imagine? Right? Okay. All right. Ek aur question karte hain. ठीक है, दिस इज ऑल्सो अ पार्ट सी क्वेश्चन. फर्टिलाइजेशन इन सी अर्चिन इट इन्वॉल्व्स इंटरैक्शन ऑफ स्पर्म बाइंडिंग विथ इट्स रिसेप्टर EBR1. ओके, दिस इज अ 350 किलो डाल्टन ग्लाइकोप्रोटीन ऑन द एग विटेलाइन मेम्ब्रेन. द प्लॉट गिवन बिलो शोज द स्टेटस ऑफ मेम्ब्रेन पोटेंशियल एंड लेवल्स ऑफ EBR1, Na+ and K+ in an unfertilized egg. Correct? Which one of the following graphs best represents the condition within an egg, right, 1 to 3 seconds after fertilization? Fertilization ke baad 1 se 3 seconds mein kya change aata hai ek egg mein, ye aapko batana hai on the basis of a graph. ठीक है, तो देखते हैं, सोचो क्या होना चाहिए इसका आंसर. ओके, रजत सेज इट इज ऑप्शन बी, आकाश सेज इट इज ऑप्शन सी. ऑलराइट, यस आई अंडरस्टैंड रजत, यू मीन इट इज ग्राफ बी. ओके, रक्षा बिलीव्स इट इज ऑप्शन सी. चलो देखते हैं क्या इफेक्ट आता है और इसको हम कैसे सॉल्व करते हैं. ठीक है, सो फास्ट ब्लॉकिंग, सबसे पहले तो हमने इसमें क्या फ्रेज चेक किया कि इसमें, राइट, द कंडीशन विद इन एन एग 1 to 3 सेकेंड्स आफ्टर फर्टिलाइजेशन. इसका मतलब है जब 1 से 3 सेकेंड हुए हैं तब देर इज अ फास्ट ब्लॉक मैकेनिज्म. तो यहाँ पर क्या होगा, there will be a change in the resting membrane potential, right, from -70 to +20 millivolts. correct,
तो ऑप्शन डी जो है ये तो आउट ऑफ क्वेश्चन है, है ना, क्योंकि इसमें हमें क्या दिखाया है कि देर इज अ डिक्रीज इन द पोटेंशियल, है ना, तो डी को तो हमने कैंसिल आउट कर दिया। ठीक है, उसके बाद हमने क्या देखा, Na plus is rushing in due to depolarization, है ना, Na plus is rushing in, तो अगर Na plus is rushing in तो Na plus की concentration ज़्यादा होनी चाहिए, है ना, Na plus की concentration ज़्यादा होनी चाहिए, करेक्ट। पोटेशियम जो है ये स्लाइटली कम, राइट, Na plus से स्लाइटली कम होना चाहिए, सही बात है। तो अब अगर हम ऑप्शन ए और बी को देखते हैं तो इन दोनों में हमें क्या दिखाई दे रहा है, सोडियम की लेवल जो है, यू रिमेंबर सोडियम जो है दैट इज गिवन बाय अ डार्क कलर, है ना, तो सोडियम की लेवल जो है वो कम है और पोटेशियम ज़्यादा है, है ना, ये तो नहीं हो रहा, एग के अंदर सोडियम ज़्यादा है, राइट, तो अब जो ऑप्शन बचता है, राइट, दैट इज ओनली ऑप्शन सी, करेक्ट। EBR1 इसकी जो लेवल है वो वैसे ही रहेगी, है ना, क्योंकि EBR1 जो है इसको हमने अभी तक हाथ ही नहीं लगाया है, क्यों, क्योंकि ये फास्ट ब्लॉक मैकेनिज्म है, 1 से 3 सेकंड में, स्लो ब्लॉक कब होता है, विद इन 1 मिनट, तब शायद EBR1 की कॉन्सेंट्रेशन कम हो जाए, है ना, क्योंकि EBR1 जो है ये कॉर्टिकल ग्रैन्यूल रिएक्शन जब होता है तब ये कट डाउन होता है, है ना, सो एब्सोल्युटली करेक्ट एवरीवन, करेक्ट, सो द राइट चॉइस ओवर हियर इज ऑप्शन सी। ओके, सो आई होप दैट यू हैव अंडरस्टूड व्हाट एंड हाउ द सी अर्चिन फर्टिलाइजेशन अकर्स, व्हाट आर द इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स दैट यू नीड टू फोकस अपॉन, एंड What are the relevant questions? किस प्रकार से questions आ सकते हैं, किन चीज़ों पे आपको ध्यान देना है when you talk about sea urchin fertilization, right? So I hope you enjoyed this class. Yes? So for more such interesting classes, for more such concepts and previous year questions going hand in hand, so that you also understand the concept and you also have a hold on the previous year questions, very beautifully structured classes by all the educators, right, we offer you on the Unacademy platform. So thank you so much for being here with us on this YouTube session, and I would love to see you all on the Unacademy Plus subscription. Lots and lots of quizzes, lots and lots of doubt solving session, right, and many many concept clearing sessions, right, so thank you so much, have a wonderful day everyone, right, enjoy your evening, today is a Saturday, right, so have fun, enjoy, keep the smile on, stay hydrated, stay healthy, okay, take care, thank you so much, bye bye. Thank you, Raksha. Thank you so much, Zeno. Thank you, everyone. Bye. Yes, Zeno. Absolutely correct. So I would suggest you that whenever you study as well, ठीक है, जब भी आप पढ़ाई करते हो तब इस एस्पेक्ट को ध्यान में रखना, जैसे ही आप कोई कॉन्सेप्ट को पढ़ते हो तो उस कॉन्सेप्ट के साथ साथ अगर आप क्वेश्चन सॉल्व करते हो तो आपको पता चलता है, आपको आइडिया आता है कि अच्छा मुझे इस चीज़ पे फोकस करना है, दीज आर द इम्पॉर्टेंट स्टेप्स आई नीड टू नो, दीज आर द स्टेप्स आई नीड टू फोकस अपॉन, अच्छा एग्जामिनर्स इस चीज को इतनी इम्पोर्टेंस देके इसके अराउंड क्वेश्चंस फॉर्म करते हैं, ठीक है, तो दिस इज वन ऑफ द बेस्ट स्ट्रैटेजीज दैट इवन यू कैन अप्लाई व्हेन यू आर स्टडिंग, ठीक है, कोई एक चीज आप पढ़ते हो, ठीक है, आप अपने से कर रहे हो, सेल्फ स्टडी कर रहे हो, किसी नोट्स में से पढ़ रहे हो, रीड द टॉपिक, अंडरस्टैंड द टॉपिक और उसके साथ साथ क्वेश्चन सॉल्व करो, ठीक है,
जैसे आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे आपको आइडिया आएगा कि अच्छा ये चीज इम्पोर्टेंट है ना, ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, राइट? ऑलराइट, चलो देन, टेक केयर, बाय।